हाय गाइस, दिस इज अभी आपण मानक स्वागत जनाऊँ आय एक नुआ इंटरेस्टिंग वीडियो को। आज वीडियो हूँ आपण मानक एक पिकनिक स्पॉट को बुले नेबी। से पिकनिक स्पॉटर नाटी हूँ अशोकझर, जाजपुर सुकिंदार से अशोकझर अवस्थित। चलतु आपण मानक लेट न करी आपण मानक अशोकझर को चल। हाय गाइस, फाइनाली आसिक अशोकझर आम पहुँच सारूँ। एवं आपण मानक अशोकझर टी देखे नेबी। ये हूँ ए साइड पहाड़ अच्छे, ये झरणा छोटे झरणा चलते आपण मानक पूरा अशोकझर बुलेबी आपण मानक। नना को पचारे जगार रहस्यटी कौन ना कहते जगार कौन अशोकझर कहुई जगार अशोकझर कहीं कहुई। अशोकझर अशोकाझर, अशोक गछ मूल पानी बाहर आना हूँ अशोकझर। चंद्र सप्तशाला बद्ध करके सप्तशाला छेदन करके बाणिज्य बद्ध करते रामायण। यहाँ हूँ सुकिंदा कराई कि पूर्व ना था किसकिंदा। सुखसारण बद्ध पर है सुकिंदा। भाई मैंने तो पूरा ऊपर आस सारे ऊपर जाइबनी। आप तो रास्ता अच्छे साइड देखते ऊपर जाइबनी। देखते आप खरा हो फिर भी देखते केत ऊपर आस देखुचे आप। देखो अशोकझर पूरा भ्यूटा आपण मान अशोकझर टी देखे। यार नाटे कहीं अशोकझर रही कहीं यार अशोक वृक्ष मूल झरटी बाहर से तार नाटी हूँ अशोकझर। देखो मो सांग मैंने गाधुंट ये फोटो उठाते। ये गाँ लोक भी पचारि कि अशोकझर ना कहीं अशोकझर रही कहले कि से कहले कि अशोक वृक्ष मूल बाहर झरटी
ସେଥିଲାଗି ବୃକ୍ଷର ମୂଳଟି ଅଶୋକଝର। वीडियोटी भल लगी लाइक करूँ, शेयर करूँ, सब्सक्राइब करूँ, बेल आइकन प्रेस करी ऑल पे सेट करूँ कहीं आपण मन जो नुआ नुआ वीडियो आपण मन नहीं आसबि आपण मान पाखे सब पहुँच रखुच्छी पर वीडियो देखा जय जगन्नाथ नमस्कार।